अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सईद हसन बुखारी है। मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ इनोवा सोल्यूशन से। तो इनोवा सोल्यूशन आज आपके लिए लेके आया है एमआई की 2-in-1 USB केबल, जो है 30 सेंटीमीटर लेंथ, माइक्रो USB टू टाइप सी। ये बॉक्स के पीछे का। आए तो अब हम इस प्रोडक्ट की करते हैं अनबॉक्सिंग। जैसा आप देख सकते हैं, ये केबल बाहर आ गई है। केबल लेंथ 30 सेंटीमीटर। ये इसकी 2-in-1 केबल है, माइक्रो USB एंड टाइप सी। पावरफुल प्रोडक्ट है। माइक्रो USB टू टाइप सी कन्वर्ट करने की जो इसकी पावर है, स्टिकिंग पावर जो है वो काफ़ी अच्छी है। आप देख सकते हैं कि मैं काफ़ी प्रेशर लगा रहा हूँ लेकिन नहीं निकल रहा। बहुत जान लगा के इसको निकालना पड़ रहा है, जो कि एक बहुत अच्छी चीज़ है। इसकी पोर्ट USB पोर्ट जो आपके चार्जर के साथ अटैच होगी, इसकी क्वालिटी भी आप देख सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। मुझे इजाज़त दिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।